Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma is escalating the Congress manifesto war attack, and that's towards the grand old party. BJP leader and Assam Chief Minister has said Congress manifesto prepared for Pakistan. Himanta Biswa Sarma, and I quote him here, says manifesto is more for Pakistan, less for India. He dares the Congress party for a public debate on this manifesto. Very interesting. Listen in to what Himanta Biswa Sarma said, and this was while he was in Kerala. Congress party's manifesto has been prepared in a way that they win election in Pakistan. The manifesto is more for the people of Pakistan, less for the people of India. The Congress party has done a manifesto which will snatch resources from the common people, and Congress will destroy the economy of this country. So we have interpreted the Congress manifesto in the most right way, correct way. And I will challenge them to come for a public debate to show that this manifesto is nothing but appeasement. So this is the biggest highlight of a story right now as the phase two of election polling day is coming in on the 26th of April. Congress manifesto is being charged at by the Bharatiya Janata Party. In fact, specifically, Prime Minister Narendra Modi launching scathing attacks, labeling the grand old party's manifesto as an attempt to implement urban Naxal ideology. Prime Minister has renewed the distribution of wealth attack against grand old party, accusing the Congress party of aiming to conduct a wealth survey in an attempt to, as he says, to seize assets and redistribute the wealth. Congress has hit back, accusing Prime Minister Modi of trying to divert attention of people by giving a hate speech. Upping the ante, opposition netas are slamming Prime Minister Modi, calling his remarks objectionable and deplorable. Hamari mataon behno ke paas sona hota hai. Ye sona अवसरों पर सिर्फ शरीर पर पहन करके प्रभाव पैदा करने के लिए नहीं होता है. हमारे देश में माताओं बहनों के पास जो सोना होता है, कितना ही कम क्यों ना हो, वो स्त्री धन होता है, पवित्र माना जाता है, कानून भी उसकी रक्षा करता है. अब इनकी नजर कानून बदलकर हमारी माताओं बहनों की संपत्ति छीनने का भी खेल खेला जा रहा है. उनका मंगल सूत्र, उस पर उन लोगों की नजर है. भारत के खिलाफ ये इंडिया अलायंस वाले कितनी नफरत से भरे हुए हैं, ये इनके मैनिफेस्टो में भी नजर आता है. कांग्रेस के मैनिफेस्टो में तो बंटवारे की, गुनहगार मुस्लिम लीग की छाप नजर आती है. उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में लिखा है, जिस पोखरण की धरती ने भारत को परमाणु शक्ति से संपन्न किया, अब इंडिया अलायंस का कहना है कि हम भारत के परमाणु हथियार नष्ट कर देंगे, दरिया में डुबो देंगे. मैं जरा कांग्रेस को पूछना चाहता, आपके ये साथी, ये आपके इंडिया अलायंस के साथी किसके इशारे पर काम कर रहे हैं? ये कैसा गठबंधन है जो भारत को शक्तिहीन करना चाहता है? आखिर किसके दबाव में आपका यह गठबंधन हमारे परमाणु ताकत को समाप्त करना चाहता है? पहले जब उनकी सरकार थी, उन्होंने कहा था कि देश की संपत्ति पर पहला अधिकार मुसलमानों का है. इसका मतलब ये संपत्ति इकट्ठी करके किसको बांटेंगे? जिनके ज्यादा बच्चे हैं उनको बांटेंगे. घुसपैठियों को बांटेंगे. क्या आपकी मेहनत की कमाई का पैसा घुसपैठियों को दिया जाएगा? आपको मंजूर है ये?
ये कांग्रेस का मैनिफेस्टो कह रहा है। आप उनका मैनिफेस्टो देखे हैं, 16-17 जगह खाली माइनॉरिटी की बात की गई है। याद करिए मनमोहन सिंह ने क्या कहा था, इस देश के रिसोर्सेस पर पहला अधिकार देश के माइनॉरिटीज का है। ये राहुल गांधी का स्टेटमेंट है कि नहीं कि देश में किसके पास कितना संपत्ति, इसकी हम जांच कराएंगे काहे के लिए। तो यही तो बात मोदी जी ने कहा है। तो लोग खाली दिखावा करते हैं, शुद्ध भाषा में वोट बैंक पॉलिटिक्स करते हैं। कांग्रेस परिवारवाद की द्योतक बन चुका है, प्रतीक बन चुका है, और उन्होंने जिस ढंग से समाज में एक मैसेज देने का काम किया मनमोहन सिंह ने कि भारत की संपदा पर सबसे पहला हक मुसलमानों का है। हमारे प्रधानमंत्री ने दिया कि भारत के संपदा पर सबसे पहला हक गरीबों का है। ये कांग्रेस पार्टी की तुष्टिकरण की नीति है, मुसलमानों के केवल वोट के लिए ऐसी बातें करते हैं। The Prime Minister is a blatant brazen liar and I have no qualms in calling him that simply because the Prime Minister is lying through his teeth. First he said our manifesto has the imprint of the Muslim League. Now that did not stick because people realized there was nothing like that. Now he has moved to this absolute blasphemous charge that we are saying we will take away people's wealth and property and redistribute it. There is nothing like this in our manifesto. We are committed to uplifting the people. We are committed to alleviating poverty. We are committed to bringing to mainstream people from the Dalit, OBC, and also the tribal communities. We are very committed to making policy reforms for them, which will help them alleviate policy. अफसोस की बात यह है कि एक बड़े ओहदे पर फायज होने के बावजूद भी नरेंद्र मोदी को इस तरह की इनडिग्निफाइड बातें करनी पड़ रही हैं। आप डर पैदा कर रहे हैं कि मुसलमान ओवरटेक कर लेंगे, घुसपैठी है। पार्लियामेंट में 10 साल में 10 से 11 मरतबा ये सवाल पूछा गया, आप डेटा देने तैयार नहीं है कितने इलीगल माइग्रेंट्स हैं, डेटा देने तैयार नहीं है आप। तो ये इस तरह का बयान देना, ये तो इनका कंसिस्टेंट है और ये गारंटी उनकी एक जरूर है कि 1% लोगों को उन्होंने 40% दौलत दी है। 140 करोड़ के वजीर आजम को क्या ये जेब देता है? ऐसे जुमले कि मुसलमानों को तकसीम करेंगे, मुसलमानों को घुसपैठी कहते हैं, मुसलमानों को बच्चा पैदा करने वाले कहते हैं। हम घुसपैठी हैं, बच्चे पैदा करने वाले हैं। नरेंद्र मोदी साहब, आपके जितने भाई बहन सब मिला के, इनको भी मिला के, इनके भाई बहन सब मिला के, इनके पास भी 6 हैं। फिर हम बच्चा पैदा करें। हम घुसपैठी नहीं है, हम इस मुल्क के बाशिंदे हैं। ये मुल्क हमारा था, हमारा है, हमारा रहेगा। आप ये क्यों नहीं देश को बचा रहे, प्रधानमंत्री जी ये देश को क्यों नहीं बता रहे हैं कि आखिर आपको 2 बार मौका मिला, 10 वर्षों में आपने क्या किया है? अपने काम गिनवाइए ना जनता के सामने। और अगला जो आप मौका मांग रहे हैं 5 वर्षों के लिए, तो क्या करेंगे? आपका विजन क्या है? आप 5 वर्षों में क्या करने चाह रहे हैं? आप बेरोजगारी पे कैसे काबू पाएंगे? आप महंगाई कैसे कम करेंगे? महिलाओं के लिए क्या करेंगे? ये सब बात नहीं बता रहे हैं और इधर उधर की बात कर रहे हैं। इससे किसी का फायदा नहीं।